अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, होप सो कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज एक थोड़ा सा नया करने वाले हैं हम लोग। तो सुहेल है मेरे साथ। तो आज है हमारे पास जिंगर, इसको ऊपर करते हैं। ये है हमारे पास जिंगर, ओके। और साथ में केचप भी है। जिंगर है और साथ में केचप है, दो जिंगर है हमारे पास, ओके। और केचप के साथ चिल्ली सॉस भी है, चिल्ली सॉस, ओके। गुड यार, चलो ठीक है। तो ये एक ही है सारा, हाँ दो मेरे पास है, दो इसके पास है, ठीक है। चलो ये कर देते हैं साइड पे। और उसके साथ अब हमारे पास है कोक। मैं आपको बताता हूँ करना क्या है हमने। तो इसको मैं ज़रा डाल लूँ पहले ग्लासेस में, ओके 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 ओके। तो गाइज फन होने वाला है, बहुत मज़ा आने वाला है। आपने वीडियो को स्किप नहीं करना, कंप्लीटली देखना है। तो थोड़ा सा फन है, तो आप भी इंजॉय करें इसको, हम भी करने वाले हैं। अच्छा, करना हमने कुछ यूं है कि ग्लासेस इक्वल ही हैं, लें जी, ग्लासेस भी फिल हो गए। अब हमने करना कुछ यूं है कि हमारे पास है 5000, ओके, बिल्कुल रियल है और ओरिजिनल है, ठीक है। ये है हमारे पास 5000। जो पहले जीता ये 5000 उसके होंगे, ठीक है। तो हम चलने लगे हैं ये, ठीक है जी। जो पहले विन करेगा 5000 उसका होगा, ठीक है। चलो इसको उतार लो, शापर को उतार लेते हैं पहले, और उसके बाद साइड पर रख दो यार इसको। तो लो चलो, ओके, ये हमने कर दिया साइड पे। तो जो पहले खाएगा वो विन करेगा। और ये आप अपनी मर्जी से यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो आप यूज़ कर ले, चाहे तो रहने दे। वैसे मैं तो यूज़ करूँगा, आपने करना है? नहीं। तो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ, मैं इसको। चले जी, कोक का ग्लास भी साथ में ख़त्म करना है, ठीक है। ये भी ख़त्म करना है और ग्लास भी ख़त्म करना है। यार मैंने तो खाना खाया हुआ है, ये लेट आया लेके, यही आया, तो उम्मीद है ये चीज़ आएगा। चलो फिर भी मैंने गेम तो लगा लिया अब इसके साथ 5-5 हज़ार की। तो देखते हैं, चले जी, 1 2 3 गो। सुक्का ऐसा था कि तू जितना गाइस 5000 का सवाल है। मैं जीतने लगा हूँ, होली हो गया। गाइस मैं तो लगा जीतने, ओए होली गाइस 500 अपना, 5000 अपना होने वाला है। ओए ये याद ही थोड़ा सा रह गया। यस, 5000 अपना हो यार। ओके गाइस, बाय बाय।